अरे तुम खुद के इस शहर का सबसे बड़े मैकेनिक समझते हो ना, तो मेरे इस टाइगर को असली कार में बदल के दिखाओ। हाँ छोटे, मैं ही शहर का सबसे बेस्ट मैकेनिक हूँ और तेरा स्टॉयगर को असली कर में क्या ऐसे भी 1000 गुना अच्छा बना दूंगा। लेकिन मैं अगर तेरे टॉयगर को रियल कर में बदल दिया तो मुझे क्या मिलेगा? तुम जो चाहोगे वो मिलेगा। अच्छा फिर ठीक है, इस बात को अच्छे से याद रखना। मैं 2 घंटे के बाद आ रहा हूँ, तू यहाँ पर वेट कर। वो स्पाइडी, ये देख तेरे टॉयगर को मैंने क्या बना दिया। ये इस दुनिया का सबसे पावरफुल मॉन्स्टर ट्रक है। रणबीर तुम तो महान हो, ये ट्रक मुझे बहुत ही पसंद आया। चलो अब मैं जाता हूँ। वे छोटे, रुक रुक, कहाँ जा रहा है? घर जा रहा हूँ। अबे हाँ हाँ, घर तो जाएगा, लेकिन उससे पहले शर्त तो पूरा कर ले। तूने बोला था मैं अगर तेरे टॉयगर को असली कर में बदल दिया तो मैं जो कुछ चाहूंगा तू वो देगा। बताओ रणबीर क्या चाहते हो तुम? यार स्पाइडी, मैं तेरे से कुछ नहीं चाहता। मेरा बस ये ख्वाहिश है कि इस वीडियो को जो देख रहे हो वो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे। अबे रणबीर ये भी कोई बोलने वाली चीज है? हमारा दोस्त लोग बहुत ही अच्छे है, वो लोग कर देंगे। ऐसी बात है तो चल स्पाइडी, तू ट्रक को ले जा।